लूट तो कर लेते सही तरह। एक बंदा कुछ ज्यादा बुरा फंसता है। बाकी यार उससे भी ज्यादा अच्छा है। ये मार सकता है। ये मैं ना उससे भी शॉट मैं यार मैं आ जाऊँ ना भाई तेरे सामने डबल आना। Watch out! Watch out! भाई ना ग्राउंड में यार ये मैंने किल करना था यार। जो यार इस बार बार हिल गया टीम। मेरा क्या कसूर है? मैं भी बात कर दूँ। तेरी को ले गई। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त 777 किंग हामिद। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियो से काफ़ी इंटरटेन होते होंगे। आज फिर मैं लेके आया एक नई वीडियो लिविक की अपने कुछ कज़न्स के साथ जो कि बहुत अच्छे प्लेयर्स हैं। चलिए एंड तक देखें और वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिएगा। यार ये मेरी चार्जिंग का मसला है। I got supplies. I got supplies. बैरल और एक के पास लगा है हमारा। यार 100 आर पे उसने सारी कुछ यूज की है इसकी बात। सारे बड़ा मेरे किसी काम का नहीं है। साहब हम साहब आदमी थे मेरे किसी काम का नहीं है। मैंने लूट तो कर लेते सही तरह। एक बंदा कुछ ज्यादा बुरा फंसता है। बाकी यार उससे भी ज्यादा अच्छा है। ये मार सकता है। ये मैं ना उससे भी शॉट मैं यार मैं आ जाऊँ ना भाई तेरे सामने डबल आना। Watch out! Watch out! भाई ना ग्राउंड में यार ये मैंने किल करना था यार। जो यार इस बार बार हिल गया टीम। मेरा क्या कसूर है? मैं भी बात कर दूँ। तेरी को ले गई ऊपर से ले गई। अब यहाँ की पकड़ ले सामने Marked an enemy's तो death करनी crate. आती है। ये बात उस्ताद जी। भाई मुझे टेंशन मिली ना I'm out. Need ammo. मेरे जो की थोड़ी सी गोली दो।
I need some goalies of UMP. Marked an enemy's death crate. Watch out! Marked a location. I need some memos of UMP 5. 4 5 sorry. भाई UMP कहाँ बताओ यार सारे ने UMP फाड़ी भाई हर क्रेड में UMP थी यार ये बात लेवल 3 का मैट Watch out! नो Let's go! बटन मोबाइल से होना यार 5 की एमएस तो कह रहा हूँ 45 कैप की एमएस दो यार अच्छा अच्छा तो Marked a location. Let's go! Form up on me. यार ये मेरे यहाँ खारिज कर किसको चाहिए यूएमपी 45 की किसको चाहिए ये खबर को बता रहा हूँ Watch out! बैक साइड बंदा बंदा Marked a देख रहा बंदा vehicle. देख रहा ग्रुप पे चले बैक साइड पे काफी बंदा तो पकड़ा बंदा कितने बंदे होंगे Marked a vehicle. यार सुनना भाई Marked an enemy's death crate. Marked an enemy's death crate. M24 पड़ी हुई है किसी को चाहिए 5 की एमएस में मिल गया मैं क्या पूछ रहा हूँ Watch out! M24 चाहिए M24 चाहिए तो इसके अंदर पड़ी हुई है 93 आ रहे हैं 93 95
ना तो जो स्किन होती है मेरे बैकपैक में शो होती है बस नुकसान होते हैं मेरी बात भी ऐसे Get the airdrop. बैक आ रही है। Wait. Help! I got supplies. इस जोन में ले जा भेजा जोन में भेजा मुझे हेल्थ ज्यादा होगी ना मैं भेजा कहाँ होगी नहीं रही काम करके ड्रॉप में गाड़ी की जगह ना उतारिए हम तो यहाँ बस या तो जगह रोकना ड्रॉप में जाके गाड़ी मार Marked a location. ब्रो चला पीछे छह लाइना वगैरह नहीं लगा यार मुझे कुत्ते मरना एक ही करूँ किया मैं वोट मारी ये लाइव होने का गाड़ी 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 नेट करेंगे चलाने लगी चला दूं Watch out! Watch out! हाँ मैंने अभी जाके चलाई है जी ग्रेट। मैंने भी ये समझा था मैं क्या लास्ट किल मुझे करने दी इसमें तो मेरे पास आरपीजी भी पड़ी हुई है बैरक भी है मुझे मिल गया दूध यार ये क्यों हो रही आजा है आजा यहाँ पे चाहिए कि बैरक चाहिए Watch out! जी दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।